तो दोस्तों, मेरा नाम रणवीर है। मैं आज एक्सपेरिमेंट करने जा रहा हूँ इस कीबोर्ड का। ये देखिए, इस कीबोर्ड को आज हम तोड़ मोड़ के देखना चाहेंगे। इसमें देखते क्या निकलता है, क्या क्या होता है। चलो। ओके, तो इसके देखिए आधे बोल्ट खुल चुके हैं और थोड़े से रह गए हैं। ये 4-5 बोल्ट और रह चुके हैं। इनको भी अभी खोल के मैं आपको दिखाने वाला हूँ इसके अंदर क्या निकलता है। आज मैं इसका ऑपरेशन कर दूंगा पूरा। इसके अंदर देखते हैं क्या क्या होता है। इसके अंदर इतने सारे नट लगे हैं, बहुत ही ज़्यादा। ये आखिरी वाले में थोड़ा दम लग रहा है। ये लगता है फ्री हो चुका है। हाँ, फ्री हो चुका है। इसको देखते हैं खोल गया, इसके अंदर क्या निकलता है। इसका तो पूरा ये देखिए, तो मैं ये पेचकस लेके आया हूँ। नटा टूल कहते हैं इसे। देखिए अभी मैं इसके लिए मैं ढूंढ लेता हूँ। ये देखते इससे खुलता है कि नहीं। इससे बड़ा चाहिए इसके लिए। आई थिंक इससे खुल जाएगा ये। हाँ, इससे खुल चुका है। ये कुछ मेटल सा निकला है इसमें। हाँ, आई थिंक मेटल ही है। ये देखिए, मेटल है। और इसमें ये क्या है, दो ये पन्नियाँ सी हैं। ये मतलब कि कीबोर्ड का हुआ है चार्ट मैप। इससे कमांड देते हैं हम इन बटनों से हम कमांड देते हैं, तो ये फिर इस पर इम्प्लीमेंट हो गई। ये इस पर लग जाता है। तो इसमें आई थिंक कुछ है नहीं। इसमें ये बस ये प्लेट है। जो प्लेट है ना, ये सब कुछ यही है। बाकी तो कुछ है ही नहीं इसमें। बाकी तो ये बटन्स है, इसमें कुछ है ही नहीं। इन बटनों को भी खोल के देखते हैं। चलो, ये स्पेस का बटन खुल चुका है। अभी एंटर का खोल के देखते हैं। ये भी खुल गया। ये खुला नहीं, थोड़ा सा टूट गया ये। आई थिंक कीबोर्ड में कुछ होता ही नहीं है। कुछ है ही नहीं इस कीबोर्ड में। तो बस ये प्लेट होती है जो मेन होती है। बाकी इसमें कुछ है ही नहीं। इस प्लेट को भी देखते हैं इसमें क्या क्या है। ये कैपेसिटर लगाई, इसको भी निकाल के देखता हूँ। ये मेरे पास है, इसको निकालने के लिए इंतजाम। ये निकल चुका है। इसमें 3 LED लाइट हैं। ये 3 LED लाइट, ये नम लॉक के लिए और कैप लॉक के लिए और स्कॉलर लॉक के लिए होती है। ये तीनों लाइटें, ये वही लाइटें हैं। इसमें ये पता नहीं क्या है। ये भी कुछ कैपेसिटर वगैरह होगा कुछ। ये लाइट्स हैं, ये निकल चुकी है लाइटें। ये देखिए, तीनों लाइट निकल चुकी हैं। अभी ये तीसरी रह गई है। ये देखिए, तीनों लाइट निकल चुके हैं। इसमें कुछ नहीं होता, बस वायरिंग है। मेन जो है इसमें वायरिंग है। इसी के अंदर सारा फंक्शन होता है। इसी से सारा कीबोर्ड चलता है। ये कीबोर्ड कुछ नहीं है, कबाड़ है, कुछ नहीं है। ये है जो मेन। बाकी इसको उसमें लगाइए। ये हमारा न्यू कीबोर्ड था, इसको हमने तोड़ दिया आज। इसको और तोड़ते हैं। तो ये कीबोर्ड है। इसके अंदर ये देखिए, बटन दबाते हैं ना, तो ये रबड़ है यहाँ पे लगी रहती हैं। इसमें कितनी सॉफ्ट सी रबड़ है, बहुत सारी हैं ये रबड़। ये बटन का काम करती हैं। जब ये लग जाता है ना इस पर, ये यूँ करके लगता होगा आई थिंक। हाँ, ऐसे करके लगता है। ये यूँ करके लगता है। ये रबड़ यहाँ पे लग जाती है।
ऐसे करके, तभी हम इसका बटन दबाते हैं ना यू करके, तो ये पुश होती है, तो इस रबड़ पे से ना ये प्रेस होके ये दब जाती है, इसलिए हमारा कीबोर्ड काम करता है। बाकी कीबोर्ड में कुछ है ही नहीं मेरे हिसाब से, तो कीबोर्ड कुछ नहीं है। हाँ, हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को, अपना देसी एक्सपेरिमेंट चैनल को। टिल देन बाय बाय दोस्तों। तो ये एक बोल्ट नहीं खुल पाया था, इस वजह से ये टूट गया है। इसको मैं अभी खोल देता हूँ, फिर इसको और देखते हैं। इसके अंदर देखते क्या है ये। इसके अंदर ये प्लास्टिक से ये इसके अंदर 2 छोटे छोटे नट्स और हैं, उनको भी खोलता हूँ मैं। इसके लिए मेरे को दूसरा पेचकस लाना पड़ेगा, 1 मिनट रुकिए आप।